तो हेलो गाइस, स्वागत करता हूँ और एक वीडियो में। इस वीडियो में मेरे को आप लोगों का ओपिनियन चाहिए था कि सनकॉर्नर लें या बजीज लें हमारे कोको को कंपनी करने के लिए। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इधर पर शॉप पर दो सनकॉर्नर थे, दोनों के दोनों मेल थे। और फिर हम लोगों ने बजीज को भी देखे थे, बहुत सारे पेयर्स थे और उसमें से एक वाइट कलर भी था, तो वो मेरे हमको पसंद आया। तो कौन सा ले गाइस, आप लोग ही बताओ कमेंट्स में।